दोस्तों, अगर आप एक रॉयल एनफील्ड रख रहे हो या आप एक कोई भी बाइक रख रहे हो तो आपको उसके लिए जानकारी खुद भी होनी चाहिए और थोड़ा सर्विस सेंटर पे भी डिपेंड होना चाहिए। क्योंकि सर्विस सेंटर में क्या होता है कि आपको सर्विस करानी है, वारंटी लेनी है, सारे काम करने हैं। लेकिन क्या रहता है कि सर्विस सेंटर पे जब आप सर्विस करवाते हो तो वो थोड़ा सा पतला ऑयल डालते हैं या वो 100% सिंथेटिक नहीं होता है, तो आपकी गाड़ी में से हीटिंग इशू और साउंड ज़्यादा आने लग जाता है। उसका एक ही प्रॉब्लम है कि जो भी गाड़ी चलाता है उसको वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा आती है, बहुत ज़्यादा साउंड आता है, तो उसके ना माइंड में एक सेट हो जाती है एक चीज़ कि ये ऐसा क्यों आ रहा है। क्योंकि वो जब नई गाड़ी लेता है तो नई गाड़ी बिल्कुल साइलेंट होती है, और जब वो गाड़ी चलते जाती है, पहली सर्विस होती है, दूसरी सर्विस होती है, तीसरी सर्विस होती है, तो वो गाड़ी बहुत ज़्यादा हीट करने लग जाती है, बहुत ज़्यादा साउंड करने लग जाती है। आज इसी गाड़ी का हीटिंग इशू कैसे ख़त्म करना है और साउंड कैसे ख़त्म करना है, उसी बात पे आज हम देखेंगे कि वो क्या होता है। और इसका प्रॉब्लम जो भी रहती है मैं आपको सारी सॉल्यूशन कर दूंगा एक ही बार में। बस कुछ नहीं करना, हमें सिर्फ एक इंजन ऑयल चेंज करना है, जो कि मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगा। ये इंजन ऑयल आप अगर गाड़ी में डालते हो तो गाड़ी आपकी साउंड भी कम करेगी और हीटिंग इशू भी कम करेगी और साइलेंट जैसे नई गाड़ी आती है वैसे ही चलेगी। खासकर रॉयल एनफील्ड यूज़र के लिए मैं ये चीज़ कहना चाहूँगा, क्योंकि रॉयल एनफील्ड में क्या होता है, हीटिंग इशू सबसे ज़्यादा होता है और साउंड भी सबसे ज़्यादा होता है। आप पहली, दूसरी, तीसरी सर्विस करवाते हो, उसके बाद फोर्थ सर्विस करवाते हो। फोर्थ सर्विस में क्या रहता है कि टैपेट्स टाइट करते हैं, गैसकेट होता है वो चेंज करते हैं, तो लोगों को उसके बाद भी मज़ा नहीं आता, क्योंकि उनको चाहिए रहती है साइलेंट गाड़ी और हीटिंग इशू नहीं होना चाहिए। तो हीटिंग इशू के लिए मैंने मेंशन कर दिया स्क्रीन पे, आप देख लेना। बाकी मैंने इंजन ऑयल डाला हुआ है। मैं आपको गाड़ी का आइडल पे साउंड सुना देता हूँ कि गाड़ी मेरी कितनी साइलेंट है। पहले मैंने फोर्थ सर्विस करवाई थी, बहुत साउंड आता था, मैं खुद परेशान था गाड़ी से, लेकिन आज आपको वो सारी चीज़ मेरी ख़त्म हो चुकी है। मैं इस चीज़ से बिल्कुल परेशान नहीं हूँ। मैं आपको वीडियो में दिखा देता हूँ। ये मैंने गाड़ी की ऑन कर दी है, गाड़ी आइडल पे मैं इसका साउंड आपको चेक करवा देता हूँ। इंजन साउंड पहले से लेके और अब में बिल्कुल फ़र्क आ चुका है। आप अगर फोर्थ सर्विस करवाते हो उसके बाद ये वाला इंजन ऑयल डालते हो, तो इंजन ऑयल डालने के बाद में क्या रहता है कि आप इंजन ऑयल डाला, आपने 1-2 दिन गाड़ी चलाई, आपको खुद महसूस होगा कि धीरे धीरे गाड़ी आपकी साइलेंट हो रही है और इंजन बिल्कुल क्लीन होते जा रहा है। और आप इस इंजन ऑयल पे और कंपनी के इंजन ऑयल पे दोनों पे आप फर्क देख सकते हो। आप सर्विस कराओ, क्योंकि सर्विस कराना ज़रूरी रहता है सर्विस सेंटर से, नहीं तो आपको वारंटी नहीं मिलेगी, क्लेम नहीं मिलेगा। आप सर्विस कराओ, उसमें मैं मना नहीं कर रहा, आप उनसे ही सर्विस कराओ। आपने सर्विस कराई, आप उनसे सर्विस करवा के 1000-2000 किलोमीटर अपनी गाड़ी चलाओ, उसके बाद आप ये वाला इंजन ऑयल डालो। आप ये वाला इंजन ऑयल डालोगे, आपको खुद फ़र्क पता चलेगा कि आपकी गाड़ी क्या हो रही है और क्या चल रही है। आपको मज़ा आ जाएगा उस चीज़ में। और गाड़ी आइडल पे या पहला गियर, दूसरा गियर, तीसरा गियर, बिल्कुल आपकी गाड़ी साइलेंट हो जाएगी। मैं अपने बताना चाहूँगा, मेरी गाड़ी बिल्कुल साइलेंट थी। मैं नई गाड़ी लेके आया था, बिल्कुल साइलेंट थी। मुझे 1 साल हो गया लगभग। मैं आपको एक रिव्यू दे देता हूँ, शॉर्ट रिव्यू। 1 साल हो गया गाड़ी मैं नई लाया था, तब से थोड़ा सा हैंडल इशू था इसमें, वो आज भी है, वो सॉल्व नहीं हुआ। लेकिन क्या रहता है कि मैं इंजन तो बिल्कुल ओके रख ही सकता हूँ। तो मैंने पहली सर्विस कराई, मेरी गाड़ी बिल्कुल साइलेंट थी। दूसरी सर्विस कराई, गाड़ी बिल्कुल साइलेंट थी। मैंने तीसरी सर्विस करवाई। तीसरी सर्विस के बाद क्या हुआ, मेरी गाड़ी में से थोड़ा थोड़ा नॉइज़ बढ़ गया। और मैंने सर्विस भी कराई थी सर्विस सेंटर से ही, मैं उसको सर्विस तो बाहर से करा नहीं सकता था। अब मैंने सर्विस सेंटर सर्विस कराई, उन्होंने गैसकेट चेंज कर दिया, टैपेट्स टाइट कर दिए, लेकिन मुझे मज़ा नहीं आया। गाड़ी मेरी बहुत साउंड कर रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद इसके इंजन में कोई इश्यू हो गया है। मैं बहुत परेशान हो रहा था। मैंने कई लोगों को भी दिखाया है, रॉयल एनफील्ड वालों को भी, अलग अलग सर्विस सेंटर पे भी दिखाया है कि ये गाड़ी इतना आवाज़ क्यों कर रही है। और मैंने लगभग ऐसा होता था कि मेरा मंडे ऑफ होता है, हर मंडे मेरा सर्विस सेंटर में ही निकल रहा था। फिर मैंने फोर्थ सर्विस कराई। फोर्थ सर्विस के बाद क्या हुआ, मैंने 2000-2500 किलोमीटर गाड़ी चलाई है। उसके बाद मैं गया हूँ, मेरा एक फ्रेंड है, उसका रिपेयरिंग का ही काम है, बाइक का ही काम करता है, वो अच्छा मैकेनिक है रॉयल एनफील्ड का। उसने मुझे सजेस्ट किया इंजन ऑयल। अब इस इंजन ऑयल में क्या था, मुझे एक बार को डाउट हो रहा था कि मैं बाहर से डलवाऊँगा या कुछ ऐसा होगा या ऐसा नहीं होगा, या कोई मेरी गाड़ी में दिक्कत आएगी या दिक्कत नहीं आएगी। एक बार को डर तो लगा ही रहता है कि आप गाड़ी को बाहर से इंजन ऑयल चेंज करवा रहे हो, कुछ कर रहे हो। लेकिन इंजन ऑयल जब मैंने डाला तो डालते ही जो टैपेट्स का साउंड था एकदम ख़त्म। ठीक है, ख़त्म होने के बाद क्या हुआ, मैंने सोचा चलो गाड़ी साइलेंट हो गई, अच्छा हो गया, मज़ा आ रहा है। लेकिन मैंने जब वो गाड़ी 1000 किलोमीटर और चलाई, मुझे मज़ा ही आ गया। गाड़ी का हीटिंग इशू बिल्कुल ख़त्म। पहले क्या होता था, मैं गाड़ी चला रहा हूँ, मेरे पैरों में लग रहा है, यहाँ पर हीटिंग इशू महसूस हो रहा है बहुत ज़्यादा, गाड़ी में परेशान हो रहा था मैं।
वो हीटिंग इशू बिल्कुल ख़त्म। तो आप एक बार मैं सजेस्ट कर रहा हूँ, आप मेरी वीडियो देखो और ये वाला इंजन ऑयल डालो। अगर आपको मज़ा ना आए तो आप कहना, एकदम आपको मज़ा आ जाएगा। गाड़ी आपकी साइलेंट चलेगी। ये सिर्फ हंटर के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं, क्लासिक में डालो, आप बुलेट में डालो, जिस मर्जी में डालो, ये जितनी भी रॉयल एनफील्ड की बाइक रहती हैं आप उस सब में डालो, आपको टैपेट्स का साउंड और हीटिंग इशू आपका ख़त्म हो जाएगा। हंटर का तो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। बाकी जो रॉयल एनफील्ड की क्लासिक वगैरह आती हैं, जो पहले वाले इंजन की गाड़ी हैं, उसमें क्या कहते हैं, उसमें भी साउंड कम हो जाएगा, लेकिन हीटिंग इशू उसमें भी कम हो जाएगा। आपको उसमें भी मज़ा आ जाएगा। क्योंकि एक जो रिव्यू होता है ना, रिव्यू के ऊपर कोई मैं डाल सकता हूँ या रिव्यू के ऊपर कर सकता हूँ। हीटिंग इशू में मैंने ये समझ लो मैंने सर्वे किया है, 2-3 सर्विस का मैंने सर्वे किया है, तो उसके बाद ही मैं ये चीज़ आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने कोई चीज़ गलत चीज़ आपको सजेस्ट कर दी या आपकी बाइक में कोई कमी आ जाएगी या कुछ हो जाएगा। तो आप ये डाल के देखो। कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग डाल देते हैं व्हील ऑन। व्हील ऑन क्या रहता है, ऑयल ट्रीटमेंट रहता है। आप सर्विस सेंटर सर्विस करवा रहे हो, सर्विस सेंटर में सर्विस करवाने के बाद में आप घर आए, आपने व्हील ऑन की डब्बी डाल दी, 50 ग्राम डाल दी, 100 ग्राम डाल दी, लेकिन उससे भी वो मज़ा नहीं आता जो आप डायरेक्ट इस मोटिवल के ऑयल से जो मज़ा ले सकते हैं। आप इसको डालो, लॉन्ग रूट पे ले जाओ, कहीं भी ले जाओ, गाड़ी आपकी एकदम मस्त चलेगी। आज के लिए मैं अपना ब्लॉग यहीं पर ख़त्म करते हैं। सब्सक्राइब करें और नए नए ब्लॉग्स के लिए। गुड बाय, टाटा।